मेरीलैंड में वापसी इंशा कहानी वैल्यू हम शार्डो से मेरीलैंड वापसी के सफर की थकान लिए रात गए एयरपोर्ट पहुँचे मेजबानों का असरार था कि वो खुद लेने के लिए आएंगे ये मुसलसल मेहरबानी का रवैया हमारी अमेरिका से वापसी तक जारी रहा एयरपोर्ट से घर वापसी तक के रास्ते में रात का सन्नाटा और अंधेरे में सोती जागती सड़कें कहीं कहीं फ़ास्ट फूड चेन और लोकल ग्रोसरी स्टोर की न्यून साइन चमक दमक भी दिखाई दे जाती थी नींद का बोझ आंखों में लिए केटन्सविल में वाकई घर पहुंचे मुख्तसर हाल अहवाल की रस्मी गुफ्तगू के बाद सोने के लिए अपने अपने कमरों में चले गए अगली सुबह मैं दीगर लोगों से ज़रा जल्दी बेदार हो गया सुबह की पैदल सैर और कीटन्सविल्स की दरियाफ़्त के इरादे से जॉगर पहने और बाहर निकला खुशगवार सुबह का दिलकश सन्नाटा मेरे साथ था 1775 से सत्रह के दौरान पेश आने वाला अमरीकी इनकलाब रिया मुतह की तारीख का एक अहम मोड़ है इस दौरान अमरीकी कॉलोनिया बरतानवी गुपुरानी और बग़ैर नुमाइंदगी के टैक्सों से तंग आकर अपनी आज़ादी की जंग लड़ने के लिए मुतहद हो गई थी आज़ादी की इस जद्दजहद का अख़्तम सत्रह सौ छिहत्तर में ऐलान आज़ादी पर दस्तखत और बरतानवी अफ़ाज की बिलाख़िर शिकस्त पर हुआ था इस इनकलाब ने आए मुतहदा को एक आज़ाद कौम के तौर पर जन्म दिया था आज़ादी जमहूत और खुद इरादियत जैसे उसूलों को तश्कील दिया था ये उसूल आज भी इस मुल्क के तशस को मुतिन कर रहे हैं केटन्स की ये बस्ती इनवुड एवेन्यू एक पुरंद और महफूज रिहायशी इलाका है जिसमे तकरीबन 40 से 50 के करीब मकान होंगे कहीं कहीं इन कुशादा मकाना के बीच मौजूद रास्तों से गुजर जाइए तो पीछे सड़क से ओझल एक घने और सरसब्स जंगल से मुलाकात होती है जिसमें कहीं बड़े दरख्तों के झुंड और इक्का दुक्का झरने और बहती नदी भी नजर आ जाती है इस टहल के दौरान मुझे हिरनों के एक छोटे से गिरोह से अचानक जा मिलने पर खुशी और हैरत एक साथ हुई वो मुझे दूर से देख कर रफु चक्कर हो गए सरसब्ज़ अमरीकी बेयाबानों की हल्की सी झलक दिखाकर घर पहुंचा तो मालूम हुआ कि खुश्तामन साहिबा के ज़ेर एतमाम आज एक मक़ामी अफ़ग़ान रेस्तुरान में दावत का इंतज़ाम है रिवायती अफगानी अंदाज़ में सजे इस खूबसूरत रेस्तुरान का खाना भी रिवायती अफगानी अंदाज़ में पेश किया गया सब ने हर डिश से भरपूर इस्तफादा किया काबुली पुलाव को सौ में से सौ नंबर दिए गए वापसी पर एक मक़ामी शॉपिंग सेंटर पर कुछ देर को रुके अमरीकी शॉपिंग सेंटर सिर्फ ख़रीदारी की जगह नहीं बल्कि सकाफती मराक़ भी हैं ये कुरदनोश थेरेपी और समाजी इजमाई मकाम का मिला जुला मंजर पेश करते हैं यहाँ की चहल पहल अमरीकी सरमायादारी निज़ाम के बुनियादी मिजाज और जौहर को जाहिर करती है मुझे शॉपिंग से दिलचस्पी न थी मैं रेस्तुरान की एक बार लगी मेज़ कुर्सी पर बैठा हॉट चॉकलेट का मग हाथ में लिए मुख्तलि पसमंज़र से ताल्लुक़ रखने वाले आते जाते लोगों के मुतहरक माहौल से लुत्फ लुत्फानंदोज होता रहा घर पहुंचे और कुछ देर आराम किया डिनर गोया एक नौयीत का ख़ानदानी इज्तम था कुछ रिश्तेदार आस पास के मकाम से हमसे मिलने आए थे खूब चहल बहल रही फिर साथ बैठ कर पुरतक डिनर से लुत्फानदोज़ हुए मेहमान रुख्सत हुए और मेज़बानों से गप का तवील सेशन ख़त्म हुआ तो सब अपने अपने कमरों में सोने के लिए चले गए ये अमेरिका में हमारे क्याम की आखिरी रात थी जारी है वैल्यूवर्सिटी शार